इनके मिलिट्री से वापस आने के बाद हमें कुछ चेंजेस देखने को मिली है। ये बंदा जो हर चीजें तोड़ा करता था, अब चीजें समेटने में लगा है। ये जो अक्सर कम बोलता था, अब चुप होने का नाम ही नहीं ले रहा है। और ये जो आंखें मिलाकर शर्माया करता था, वही हमें आंखें दिखाकर डराने लगा है। ये बंदा जो छोटे इफेक्ट होने पर डर जाया करता था, अब वही शर्टलेस होकर स्टेज पे जाने लगा है। ये जो किसी से नहीं डरता था, जो दिल करे वही करता था, वही हमसे शर्माने लगा है। और ये जो कुछ भी करने से पहले शर्माया करता था, वही बॉडी दिखाता फिर रहा है। और ये बंदा जो आधे से ज्यादा टाइम सोया करता था, अब वो पूरा ही गायब है। बिल्लू ओए, कहाँ छिपे हो? बाहर आओ ना।